क्या युद्ध का सायरन बज चुका है? जी हाँ, यह बड़ा सवाल इसलिए भी पूछा जा रहा है क्योंकि गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को आदेश दिया है, निर्देश दिया है कि राज्य सरकार अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए 7 तारीख यानी कि कल का दिन मॉब ड्रिल का आयोजन करे। आखिर मॉब ड्रिल होती क्या है? मॉब ड्रिल आपात स्थिति से निपटने के लिए नागरिकों को अभ्यास कराया जाता है, जिसे युद्ध के समय सायरन बजती है। सायरन बजने के बाद लोगों को कहाँ छिपना चाहिए, क्या करना चाहिए। युद्ध के समय शहर में ब्लैकआउट कर दिया जाता है, यानी कि सभी प्रकार की लाइटों को बंद कर दिया जाता है ताकि रात को कोई हवाई हमला ऐसे इलाकों पर ना हो। यानी कि लोगों को आत्म सुरक्षा चीजें सिखाई जाती हैं मॉब ड्रिल में।